हेलो एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 22 मई 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोड भी दिया गया है जो आप जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, 2.49 lakh cases and 4,031 deaths recorded. India recorded 2,49,314 new COVID-19 cases and 4,031 new deaths till 9:50 p.m. on Friday. So last 24 hours में देखा गया है कि इंडिया में 2,49,314 न्यू कोविड-19 केसेस रिकॉर्ड की गई और 4,031 न्यू डेथ्स भी रिकॉर्ड की गई, जो अब तक का टोटल केस का टैली को लेके जाता है 2,62,80,095 केसेस तक एंड टोटल डेथ टैली को ले जाता है 2,95,397 डेथ्स तक। तमिलनाडु में रिपोर्ट की गई 36,184 न्यू इन्फेक्शंस, कर्नाटका में 32,218 एंड केरला में 29,673 इन्फेक्शंस। महाराष्ट्र में 1,263 न्यू डेथ्स रिकॉर्ड की गई, लेकिन ये महाराष्ट्र में जो इतनी सारी डेथ्स रिकॉर्ड की गई, ये पिछले कुछ दिनों की जो डेथ है जो प्रीवियस बुलेटिन्स में रिकॉर्ड नहीं की गई थी। प्रीवियस बुलेटिन में शायद ऐसा हो सकता है कि कोई डिस्ट्रिक्ट से, कोई हॉस्पिटल से कुछ डेथ के केसेस रिपोर्ट नहीं हुई थी। सो जो बैकलॉग केसेस है, बैकलॉग डेथ्स है, उसको ये वाले यस्टरडे के डेथ टैली में ऐड किया गया और न्यू डेथ टैली जो दिखाया गया है वो है 1,263 न्यू डेथ्स हुआ है लास्ट 24 आवर्स में। तमिलनाडु में 467 डेथ हुई है और कर्नाटका में 353 डेथ्स हुई है। ये जो डेटा है इसमें छत्तीसगढ़, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख, अंडमान निकोबार आइलैंड एंड लक्षद्वीप आइलैंड का जो केसेस है और डेथ टैली है वो इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। सो ये विदाउट दी स्टेट्स है एंड यूनियन टेरिटरीज है, और जो सोर्स है इसका वो है हर एक स्टेट्स का जो हेल्थ बुलेटिन्स होता है, वहां से ये सब केसेस की सोर्स को लिया गया है। नेक्स्ट, vaccinate, wear masks, positives India. As India's daily COVID-19 infections approached the 260,000 mark, Anthony Fauci, chief medical advisor to the US president, urged the government to push very hard to get as many people vaccinated as possible. So, जब इंडिया का केसेस इतना ज्यादा बढ़ रहा है तो यूएस प्रेसिडेंट का जो चीफ मेडिकल एडवाइजर है एंथनी फॉसी, उन्होंने इंडियन गवर्नमेंट को कहा कि जल्द से जल्द वैक्सीनेशन को बढ़ा दिया जाए और ये देखा जाए कि बहुत जल्द जैसे हर एक लोगों को वैक्सीनेट किया जाए, तब जाके ये जो कोविड-19 सर्ज है ये रुकेगा। He further said the timing of the end of the current wave would depend on number of factors like vaccination, targeted shutdowns and mask wearing including indoors. So उन्होंने ये भी कहा कि ये जो सेकेंड वेव चल रहा है, करंट वेव जो चल रहा है, इसे रोकने का या इसे कम करने का सिर्फ 3 ही तरीके हैं। एक है वैक्सीनेशन, दूसरा है टारगेटेड शटडाउन्स, मतलब जहां पे ज्यादा केसेस हो रही है वहां पे पूरा शटडाउन कर दिया जाए, और तीसरा है मास्क पहनना। मतलब अगर आप घर पे भी हो तो आपको इन्फेक्शन है तो आप घर पे भी मास्क पहन के रहो। नेक्स्ट, USSR era INS Rajput decommissioned. Destroyer INS Rajput, built by the erstwhile USSR, was decommissioned on Friday at Naval Dockyard, Visakhapatnam, after 41 years of service. So, इंडिया का जो शिप है डिस्ट्रॉयर INS राजपूत, उसे अब 41 इयर्स ऑफ सर्विस के बाद डीकमीशन कर दिया गया है। ये शिप यूएसएसआर ने बिल्ड किया था और इसको फाइनल जिसका डीकमीशन किया गया है वो है नेवल डॉकयार्ड विशाखापट्टनम में। INS Rajput was participated in several important operations over the years, including Operation Aman of Sri Lanka to assist the Indian peacekeeping force. So श्रीलंका में जो ऑपरेशन अमन हुआ था उसमें INS राजपूत ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, और वहां पे और भी बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे ऑपरेशंस में INS राजपूत का इस्तेमाल किया गया था। नेक्स्ट, personal guarantors liable for corporate debt. The Supreme Court on Friday upheld a government move to allow leaders to initiate insolvency proceedings against personal guarantors, who are usually promoters of big business houses, along with the stressed corporate entities for whom they have guarantee. So, सुप्रीम कोर्ट ने एक गवर्नमेंट का एक मूव को अपहेल्ड किया और कहा कि ये मूव को हम लोग लागू करते हैं, और ये मूव क्या अलाउ करता है,
ये मूव जो है गवर्नमेंट का, वो लेंडर्स मतलब जो पैसे आपको लेंड करते हैं, जो आपको लोन देते हैं, लेंडर्स को ये अलाउ करता है कि वो जो पर्सनल गारंटर्स है, पर्सनल गारंटर्स कौन होते हैं, जो बड़े बड़े कंपनीज के, बड़े बड़े बिजनेसेस की प्रमोशन करते हैं, जो वो सब बिजनेस की गारंटी देते हैं आपको। आपके पास ऐसे बहुत सारे लोग आ सकते हैं जो आके कहेंगे कि ये बिजनेस बहुत अच्छा है, ये कंपनी बहुत अच्छी है, ये एंटिटी बहुत अच्छा है, ये इसको प्रमोट करते हैं, इसके बारे में आपको गारंटी देते हैं। तो गवर्नमेंट ने ये मूव से लेंडर्स जो मनी लेंड करते हैं, जो मनी लोन पे देते हैं, उनको ये अलाउ किया है कि जो ऐसे पर्सनल गारंटर्स है उनके ऊपर इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स कर सकते हैं। मतलब अगर लेंडर को ये पता चला कि ये जो पर्सनल गारंटर्स है ये झूठ बोला है, इन्होंने गलत कहा है, इन्होंने कुछ फॉल्स न्यूज दी है, ऐसा बिजनेस हाउस इतना अच्छा नहीं है जितना उन्होंने कहा है, जितना उन्होंने प्रमोट किया है, तो उनके अगेंस्ट में जो इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स है वो कर सकते हैं। और ये गवर्नमेंट ने अलाउ किया है और सुप्रीम कोर्ट ने इस मूव को अप्रूव किया है। नेक्स्ट, RBI to pay 99,122 crore rupees surplus to center. The Reserve Bank of India's board approved a significantly higher than expected surplus transfer to the government on Friday, but it may not be enough to cushion the damage from a crippling second wave of the novel coronavirus. So, Reserve Bank of India ने 99,122 करोड़ रुपीस सरप्लस जो सेंटर को प्रोवाइड किया, गवर्नमेंट को दिया है, लेकिन ये देखा जा रहा है कि इतना ज्यादा पैसा भी कोरोना वायरस को रोकने के लिए काफी नहीं है। The RBI announced a surplus transfer of 99,122 crore rupees for the 9-month period from July 2020 to March 2021. So July 2020 से लेकर March 2021 तक जितने भी सरप्लस ट्रांसफर की गई है वो उन्होंने गवर्नमेंट को प्रोवाइड किया है। The bank will move to an April to March accounting year from 2021 to 22 from a July to June year. So इस साल का जो काउंटिंग होगा वो जुलाई से जून तक का होगा। Next, a green warrior to the core is no more. Well-known environmentalist and Gandhian Sundarlal Bahuguna is no more. Mr. Bahuguna, 94 years of age, died of COVID-19 related complications at AIIMS Rishikesh on Friday. He was one of the founders of the Chipko or Hug the Tree movement in the 1970s to save Himalayas forest. So, गांधीयन जिन्हें महात्मा गांधी का फॉलोअर माना जाता है और वेल नोन एनवायरमेंटलिस्ट जिसे माना जाता है सुंदरलाल बहुगुणा, उनकी डेथ हो चुकी है कोविड-19 कॉम्प्लिकेशंस की वजह से AIIMS ऋषिकेश में। उनका एज 94 हो चुका था और इनको आप लोग शायद इस तरीके से पहचान सकते हैं। बचपन में हम लोगों ने एनवायरमेंटल साइंस में EVS में हम लोगों ने चिपको मूवमेंट के बारे में पढ़ा था, जो ट्रीज ना काटने के लिए लोग ट्रीज को हक करके चिपक के खड़े हो जाते थे, ताकि अगर ट्रीज को काटना है तो हमें भी काटना पड़ेगा। ये जो चिपको मूवमेंट है इसका वन ऑफ द फाउंडर्स सुंदरलाल बहुगुणा भी थे और उन्होंने हिमालयंस के फॉरेस्ट को बचाने के लिए ये चिपको मूवमेंट स्टार्ट किया था और इस तरीके की और सारी मूवमेंट भी बहुत सारी मूवमेंट उन्होंने की थी। नेक्स्ट, clashes erupted in East Jerusalem after ceasefire comes into effect. Scattered clashes broken out between Palestinian protesters and Israeli police at the Al-Aqsa Mosque compound in Jerusalem hours after truce in Gaza went into effect. So truce होने के बाद, ceasefire होने के बाद भी देखा गया कि ईस्ट जेरूसलम में अल-अक्सा मॉस्क के कंपाउंड में थोड़ी क्लैशेस इरप्ट हुई थी पैलेस्टीनियन प्रोटेस्टर्स और इजराइल पुलिस के बीच में। फिर से थोड़ी प्रोटेस्ट हुई थी या फिर थोड़ा क्लैश हुआ था। इजरायली पुलिस ने पैलेस्टीनियन प्रोटेस्टर्स के ऊपर स्टन ग्रेनेड्स फायर की थी, टीयर गैस फायर की थी और पैलेस्टीनियंस लोग वहां पे सेलिब्रेट कर रहे थे। जो सीज फायर जब लागू हुआ, ट्रूस जब हो गया था, उसके बाद पैलेस्टीनियंस के जो लोग अल-अक्सा मॉस्क में थे वो लोग सेलिब्रेट कर रहे थे, फटाखे फोड़ रहे थे और इजरायली पुलिस ने उनके ऊपर गन ग्रेनेड्स अटैक की, टीयर गैस अटैक किया और रिप्लाई में पैलेस्टीनियंस ने भी उनके ऊपर पत्थरबाजी की। तो ये फ्राइडे प्रेयर्स के बाद हुआ था, लेकिन एक्चुअल किस वजह से इजराइल पुलिस ने उनके ऊपर अटैक किया, क्या वो सेलिब्रेशंस की वजह से किया, ये नहीं पता। लेकिन फिलहाल दोनों साइड ही अपने अपने को विजेता मान रही है और दोनों साइड ही सेलिब्रेट कर रही है। लेकिन फिलहाल
इस ट्रूस के बाद क्यों ये क्लैशेस हुई ये अब तक नहीं पता चला, लेकिन फिलहाल ये क्लैशेस बंद हो चुकी है। नेक्स्ट, China offers $3 billion assistant jabs for developing countries. China has pledged to additional $3 billion in aid for developing countries to assist their COVID-19 responses and suggested setting up global forum on vaccine to ensure equitable distribution. So China ने ये कहा कि वो लोग $3 billion का एड प्रोवाइड करेंगे डेवलपिंग कंट्रीज को, कोविड-19 रेस्पॉन्स के लिए वो असिस्ट करेंगे, और वो एक ग्लोबल फोरम सजेस्ट करेंगे जहां पे ये देखा जाए कि हर एक कंट्रीज को इक्वल हिसाब से वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। दिस वाज प्रपोज्ड बाय प्रेसिडेंट जी जिनपिंग ऑन फ्राइडे एज ही एड्रेस्ड द ग्लोबल हेल्थ समिट हेल्ड बाय द G20 एंड यूरोपियन कमीशन। तो उन्होंने ये ग्लोबल हेल्थ समिट और यूरोपियन कमीशन में उन्होंने ये प्रपोज किया था। एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 22 मई का इंपॉर्टेंट डे है इंटरनेशनल डे फॉर बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेज कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, मूव ऑन इज जस्ट अ चैप्टर इन योर लाइफ, डोंट क्लोज द बुक, जस्ट टर्न द पेज फॉर अ न्यू चैप्टर। तो ऐसा बहुत बार होता है हमारे लाइफ में कि हम लोग किसी चीज पे बहुत ज्यादा टाइम दिए, लेकिन वो चीज में हम लोग फेल हो गए, वो चीज हम लोग कामयाबी नहीं हो पाए, ठीक तरीके से नहीं कर पाए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम वही चीज को लेके पड़े रहेंगे, वही चीज के बारे में सोचते रहेंगे और मूड ऑफ करेंगे, और फिर हम लोग और भी चीजों में फोकस नहीं कर पाएंगे। सो ऐसा हम लोग को नहीं करना है। ये समझना है कि वो हमारी लाइफ का एक चैप्टर था, हमारा लाइफ एक बुक की तरह है, और वो सिर्फ एक छोटा सा चैप्टर था। वो फेल हो गया, कोई बात नहीं, मूव ऑन करते हैं और न्यू चैप्टर ओपन करते हैं। न्यू चैप्टर ओपन करते हैं, नई तरीके से तैयारी करते हैं। जो गलती हम लोगों ने प्रीवियस चैप्टर में की, वो गलती को इस चैप्टर में सुधारेंगे। सुधारने के बाद इस चैप्टर में और ज्यादा मेहनत करेंगे, और ज्यादा दिल लगाएंगे। उसके बाद देखेंगे कि इसमें हम लोग ने सक्सेस हासिल की है। अगर इसमें भी सक्सेसफुल नहीं होते तो फिर अगले चैप्टर पे चले जाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग उसी में पड़े रहेंगे, उसी में अटके रहेंगे, मूव ऑन नहीं करेंगे। नहीं, मूव ऑन करना है, और एक चैप्टर में नहीं हो तो दूसरे चैप्टर, दूसरे चैप्टर में नहीं हो तो तीसरे चैप्टर। ये किताब आपकी लाइफ की किताब है और इसमें चैप्टर्स की कमी नहीं है। सो चैप्टर पे चैप्टर बदलते जाओ, और लाइफ को जहां पे सक्सेसफुल आपको दिखे, जहां पे दिखे आप सक्सेस हासिल कर सकते हो, आप उस रास्ते पे चलो, मेहनत करो और लगन लगा के काम करो, फिर देखना आप सक्सेसफुल जरूर बनोगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।